हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने चैनल अभीटेक में। मैं अभिषेक पांडे लेकर आया हूं आज आपके लिए फिर से एक प्यारी सी वीडियो। दोस्तों, आप लोगों ने टिकटॉक पर एक वीडियो देखा होगा हेलीकॉप्टर के क्रैश होने वाला, कि एक बंदा उठाकर कुछ रोड से यानी जमीन से उठाकर हेलीकॉप्टर की तरफ मारता है और हेलीकॉप्टर क्रैश होकर उसके पास गिरता है, यानी वो बहुत बच जाता है। दोस्तों, अगर आप भी इस तरह की वीडियो एडिटिंग करना चाहते हैं तो बस आपको ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखना होगा। और दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज रेड बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन कंटिन्यू आपको मिलती रहे। और दोस्तों, पूरा वीडियो देखने के बाद आप कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और दोस्तों, लास्ट में आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहूंगा कि ये सामने मेरी यूजर आईडी आ रही है, तो जाइए जल्दी से इसको टिकटॉक पर फॉलो कर लीजिएगा। मैं आपको फॉलो बैक श्योरली दे दूंगा। अगर दोस्तों आपको कोई भी प्रॉब्लम हो टिकटॉक से रिलेटेड तो डायरेक्टली आप मेरे को इनबॉक्स कर सकते हैं। अगर वहां पर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन होगा तो डायरेक्टली मैं वहां पर आपको आंसर दे दूंगा। अगर वहां पर प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं हो पाएगा तो मैं आपकी प्रॉब्लम पर सेपरेट वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों, चलते हैं डायरेक्टली वीडियो की तरफ। तो दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को मालूम है, मैं हमेशा ही इस तरह की वीडियो एडिटिंग के लिए काइनमास्टर ऐप का यूज करता हूं। दोस्तों, काइनमास्टर ऐप को डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आसानी से आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों, इंस्टॉल करने के बाद सिंपली आपको इस ऐप को ओपन कर लेना। दोस्तों, जैसे ही आप इस ऐप को ओपन करेंगे कुछ इस तरह का इंटरफेस होगा। अब दोस्तों, आपको यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक कर देना। दोस्तों, जैसे ही आप प्लस वाले आइकन पर क्लिक करोगे आपको यहाँ पर 9:16 वाले रेशियो को सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों, जैसे ही आप यहाँ पर सिलेक्ट करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा। इसके बाद दोस्तों हमको यहाँ पर बिहाइंड द सीन वाला वीडियो यहाँ पर लेकर आना है। दोस्तों, बिहाइंड द सीन वाला वीडियो को लाने के लिए दोस्तों हमको यहाँ पर मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। मीडिया वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे जैसे ही दोस्तों हमारी पूरी की पूरी गैलरी हमारे सामने ओपन हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों हम आसानी से उस वीडियो को ला सकते हैं जो हमने बिहाइंड द सीन वीडियो को शूट किया। दोस्तों, मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ कि आपको किस तरह से वीडियो को शूट करना है। दोस्तों, आप लोग यहाँ पर देख रहे होंगे, मैं पहले इस तरह से करता हूँ, बिल्कुल ऐसा रिएक्शन कर रहा हूँ जैसे मुझे कुछ वहां पर जहाज आता हुआ दिखा। इसके बाद दोस्तों हमको कुछ उठाकर मारना है। इसके बाद हमको बचकर भागना है कि जैसे जहाज का एक्सीडेंट होने वाला है, जहाज यहीं पर गिरने वाला है। इसके बाद दोस्तों हमको करना क्या है, हमको इस लेयर पर क्लिक करना है, जो ये वीडियो की लेयर आ रही है। लेयर पर क्लिक करने के बाद दोस्तों कैंची यानी सीजर वाली बटन के बगल में एक आ रहा है ऑप्शन स्प्लिट स्क्रीन का, हमको यहां पर टैप करना है। यहां पर टैप करने के बाद दोस्तों हमको यहां पर इक्वल वाली बटन पर टैप कर देना। दोस्तों, इक्वल वाली बटन पर टैप करने के बाद हमको अपने दोनों हाथों से इस वीडियो को यहां पर पिंच करके थोड़ा सा जूम कर लेना, जिससे कि थोड़ा सा आसमान दिखने लगे तो वीडियो अच्छा लगेगा। इसके बाद दोस्तों हमको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, जूम इन करने के बाद जो हमारा ये बिहाइंड द सीन वाला वीडियो, इसका साउंड हमको जीरो करना होगा। दोस्तों, साउंड जीरो करने के लिए हमको सिंपली जो लेयर आ रही है यहां पर एक टैप करना है। यहां पर टैप करने के बाद दोस्तों जैसे ही राइट साइड में कुछ ऑप्शन आ जाएंगे, यहां पर हमको साउंड वाली बटन पर एक सिंपली टैप कर देना है। और दोस्तों, इस वाली बटन पर टैप करके इसका साउंड बिल्कुल जीरो कर देना है। इसके बाद दोस्तों हमको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों हमको करना क्या है, हमको यहां पर हेलीकॉप्टर के क्रैश होने वाली वीडियो को लेकर आना। दोस्तों, उस वीडियो को डाउनलोड करने के लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा, जिस पर क्लिक करके आसानी से आप उस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहां पर डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको लेयर वाली बटन पर क्लिक करना है। लेयर वाली बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मीडिया वाली बटन पर क्लिक करना है। दोस्तों, जैसे ही आप मीडिया वाली बटन पर क्लिक करेंगे यहां पर पूरी की पूरी गैलरी आपके सामने ओपन हो जाएगी। फिर आसानी से आप उस वीडियो को यहां पर लेकर आ सकते हैं। इसके बाद दोस्तों जो सीजर के बगल में एक ऑप्शन आ रहा है, हमको यहां पर क्लिक करना है। यहां पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस वाली बटन पर क्लिक करके हमको इसको फुल स्क्रीन कर देना है। इसके बाद दोस्तों हमको करना क्या है, इस डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों हमको थोड़ा सा बिल्कुल वीडियो प्ले करना, लगभग 0.1 सेकंड। इस वाली बटन पर क्लिक करके हम जैसे ही वीडियो को प्ले करेंगे दोस्तों, जैसे ही ये ग्रीन स्क्रीन आ जाएगा, अब हमको छोटी जो नीचे वाली लेयर आ रही है हमको यहां पर टैप करना है। यहां पर टैप करने के बाद दोस्तों सीजर वाली बटन पर क्लिक करना है। सीजर वाली बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों ट्रिम टू लेफ्ट ऑफ प्ले हेड वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों हमको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों जो ग्रीन स्क्रीन में वीडियो आया है इसका हमको साउंड जीरो करना है और ये ग्रीन ग्रीन आ रहा है इसको हटाना है। दोस्तों, इसके लिए हमको नीचे वाली लेयर पर फिर से एक बार टैप करना है। टैप करने के बाद दोस्तों साउंड वाली बटन पर जाना है और इसको म्यूट कर देना है। म्यूट करने के बाद दोस्तों हमको एक स्टेप बैक आना है। एक स्टेप बैक आने के लिए दोस्तों यहां पर जो ये ऑप्शन आ रहा है हमको यहां पर जाना है। यहां पर जाने के बाद दोस्तों राइट साइड में थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। हमको यहां पर एक ऑप्शन मिल जाएगा क्रोमा की का, और क्रोमा की वाले बटन पर हम क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों हम इसको इनेबल कर देंगे। इनेबल करने के बाद दोस्तों हम इसको डन कर देंगे। दोस्तों, अब आपको एक चीज और बताता हूं कि जो ये नीचे छोटी वाली लेयर आ रही है, अगर इस पर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे दोस्तों, जैसे ही आप लॉन्ग प्रेस करेंगे आपका फोन थोड़ा सा वाइब्रेट होगा। इसको आप इस तरह से कहीं पर भी मूव कर सकते हैं। दोस्तों, अब हमको करना क्या है, हमको इसको बिल्कुल अच्छे से सेट कर लेना है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको प्ले करके दिखाता हूं कि किस तरह का ये वीडियो बन रहा है। दोस्तों, देख सकते हैं जैसे ही मैंने यहां पर गिट्टी मारी, ये कुछ उठाकर फेंका और ये जहाज आ रहा। दोस्तों, मुझे लग रहा है कि जहाज थोड़ा जल्दी आ जा रहा। तो दोस्तों हमको करना क्या है, नीचे जो लेयर आ रही है इस पर एक लॉन्ग प्रेस करना, थोड़ा सा इसको हमको एडजस्ट कर देना है। दोस्तों, आपको ये अपने हिसाब से ही एडजस्ट करना होगा। इसके बाद दोस्तों चलिए मैं फिर से आपको प्ले करके दिखाता हूं कि ये किस तरह से आ रहा है। दोस्तों, देख सकते हैं अब बहुत ही अच्छे से सेट हो गया है। अब दोस्तों जो ग्रीन ग्रीन देख सकते हैं जहाज के आसपास ग्रीन ग्रीन आ रहा है, इसको हटाने के लिए दोस्तों हमको करना क्या है, इस नीचे वाली लेयर पर एक सिंपल क्लिक करनी है। राइट साइड में
कुछ ऑप्शन होंगे, इनको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है और हमको क्रोमा की वाले बटन पर क्लिक कर देना। दोस्तों जैसे ही हम क्रोमा की वाले बटन पर क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं 50 और 28% कुछ ऑप्शन आ रहा है। दोस्तों इसको हमको अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। दोस्तों इसको जितना ही अच्छे से करेंगे, जो ग्रीन ग्रीन जहाज के आसपास आ रहा है ये उतना ही अच्छा क्लियर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों हमको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों बात आती है इस वीडियो में साउंड कहां से लगाएं। दोस्तों साउंड लगाने के लिए सबसे पहले आपको इस वीडियो के स्टार्टिंग पॉइंट पर आ जाना है। दोस्तों स्टार्टिंग पॉइंट पर आने के बाद दोस्तों मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे दूंगा जो कि मेरे टिकटॉक वीडियो का है। दोस्तों उस वीडियो को आप अपने सिंपली अपने गैलरी में डाउनलोड कर लीजिएगा। दोस्तों डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आपको लेयर वाली बटन पर जाना है। लेयर वाली बटन पर जाने के बाद दोस्तों आपको मीडिया वाली बटन पर जाना है और दोस्तों जैसे ही आप मीडिया वाली बटन पर क्लिक करेंगे आपकी पूरी की पूरी गैलरी आपके सामने ओपन हो जाएगी। और दोस्तों आपको जो मेरा टिकटॉक वीडियो आपने डाउनलोड किया सिंपली आपको यहां पर लेकर आ जाना है। दोस्तों जैसे ही आप वीडियो को यहां पर लेकर आएंगे राइट साइड में कुछ ऑप्शन आ रहे होंगे, आपको बिल्कुल लास्ट वाले ऑप्शन पर आ जाना है। एक्सट्रैक्ट ऑडियो का आपको यहां पर एक ऑप्शन मिल जाएगा, आपको यहां पर क्लिक कर देना। दोस्तों जैसे ही आप यहां पर क्लिक करेंगे इसके बाद दोस्तों आपको डिलीट वाले बटन पर क्लिक कर देना है। यानी कि जो आपने मेरा वीडियो डाउनलोड किया वीडियो तो यहां से डिलीट हो गया लेकिन उसका ऑडियो यहां पर आपके वीडियो में आ जाएगा। अब दोस्तों आपको करना क्या, आपको थोड़ा सा यहां पर आना है और जो ये ग्रीन स्क्रीन वाली लेयर है आपको इसको थोड़ा सा वीडियो यहां से प्ले करना है। दोस्तों जैसे ही ये धुआं धुआं आएगा और आपको यहां पर वीडियो को स्टॉप कर देना है। दोस्तों यहां पर देख सकते हैं जैसे ही धुआं है आपको यहां पर वीडियो को स्टॉप कर देना है। अब दोस्तों आपको अपने मेन वीडियो की लेयर पर एक सिंपल टैप करना है। सिंपल टैप करने के बाद दोस्तों आपको सीजर वाली बटन पर क्लिक करना है। सीजर वाली बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको ट्रिम टू राइट ऑफ प्ले हेड वाली बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको डन वाली बटन पर क्लिक कर देना है। अब दोस्तों बात आती है इस वीडियो को अपनी गैलरी में कैसे सेव किया जाए। इसके लिए दोस्तों आपको करना क्या है, आपको यहां पर शेयर वाली बटन पर क्लिक करना है। शेयर वाली बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको एक्सपोर्ट वाली बटन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों कुछ ही सेकंड में ये वीडियो आप एक्सपोर्ट होकर आपकी गैलरी में पहुंच जाएगा। इस तरह से आप बहुत ही अच्छी, बहुत ही प्यारी और बहुत ही इमेजिन वीडियो बना सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमको बताइए। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के पास शेयर कीजिएगा और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलता हूं कल एक नए वीडियो के साथ, एक नए टॉपिक के साथ, एक नई ट्रिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।